5 चीजें हैं। 1 गिलास पानी लो, 1 गिलास पानी, 10 बादाम और 10 छुहारे, इसको ग्राइंड कर लो, बल्कि इसको पानी में डालो, 1 चम्मच उसमें हल्दी डालो और 2 चम्मच उसमें गुड़ मिलाओ। इन सारी चीज़ों को ग्राइंड कर लो। इन सारी चीज़ों को बिल्कुल ग्राइंड करके ये शेक, वाटर शेक बन जाएगा। इसको मिट्टी की हांडी में डाल के पका लो। इतना पकाओ कि 1 गिलास पानी आधा रह जाए, दवाई बन गई। इसको ठंडा करो, 1 चम्मच 2-2 घंटे के बाद मुंह में रख के चूसते